पुराना है। हाँ सेल्फ मार, ये इसका पड़ा हुआ पुराना इंजन जो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, इब्राहिम ऑटो इलेक्ट्रिशियन में खुश आमदीद। आज ये गाड़ी देख सकते हैं मेरे पास सनी है, 2017 मॉडल है, गाड़ी अमरीकी है। सो गाड़ी में मसला ये है कि आप देख सकते हैं अभी मैंने इसका इंजन जो है पूरा फिट नहीं करा है, अभी आधा खुला हुआ क्योंकि मुझे इसे स्टार्ट करके चेक करना था। इससे पहले एक इंजन डाल चुके हैं जिसको हमने कंप्लीट फिट करा था, वो स्टार्ट नहीं हुआ था, तो मैं उसकी वीडियो नहीं बना सका आपके लिए। सो जो फॉल्ट इसके अंदर है ना वो बहुत ही रेयर फॉल्ट है, मतलब बहुत ही ऐसा फॉल्ट है कि ज़्यादातर भाइयों को ना समझ में आए शायद। तो हो सकता है कि ऐसा फॉल्ट आपके पास भी आए, तो मैं आपको फॉल्ट भी दिखाऊंगा कि इसमें मसला था है क्या, और अभी भी मसला सॉल्व नहीं हुआ क्योंकि मुझे इसे दोबारा खोलना है। तो ये इंजन अभी इसका स्टार्ट नहीं हो रहा। तो ये इसका पड़ा हुआ पुराना इंजन जो कि स्टार्ट था, लेकिन इसको हम चेंज कर रहे हैं क्योंकि ये ओवर हीट हो रहा था, इसकी गैसकेट में प्रॉब्लम है। सो ये इंजन इसका स्टार्ट था, तो ये इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा। ये क्यों स्टार्ट नहीं हो रहा, इसकी वजह क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ। पहले मैं आपको ये निकाल के दिखाता हूँ इसका कॉइल, क्योंकि इसमें जो स्पार्क आ रहा है वो किस तरीके से आता है और चला जाता है स्पार्क, वो भी आपको दिखाता हूँ। प्लग मैंने इसका बाहर निकाल दिया, अब मैं अंदर जाकर पहले स्विच ऑन करता हूँ। मैं अकेले हाथ से बना रहा हूँ तो थोड़ी सी मुश्किल होगी, लेकिन इंशाल्लाह आपको मैं इस वीडियो में जो फॉल्ट है वो आपको दिखा दूंगा। तो स्विच ऑन कर दिया, बाहर चलते हैं, क्रैंक करते हैं इसको। देख सकते हैं आप इसकी चेक लाइट भी इसकी आ रही है। तो हमारा जो इलेक्ट्रिकल इशू है वो इलेक्ट्रिक का इशू नहीं है इसमें। साइड पर मैं आ गया हूँ क्योंकि मैं अकेला हूँ, तो मैं इसको बाहर से सेल्फ मारूंगा जो कि मैं आपको चेक। तो ये देख सकते हैं इसमें जो है ये करंट का इशू है। अभी मैं सेल्फ मारूंगा तो आप ये देखिएगा स्पार्क करेगी एक बार, उसके बाद स्पार्क गायब हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं करंट आया और फिर चला गया, ये देखें। तो ये जैसे ही एक दफ़ा स्पार्क करती है उसके बाद ये करंट गायब हो जाता है। जैसे इसको करंट को परमानेंट आना चाहिए वैसा नहीं आ रहा। तो ये जो हमारी प्रॉब्लम है ना, ये इसकी टाइमिंग की प्रॉब्लम है कि जिसकी वजह से जैसे ही टाइमिंग अपनी करेक्ट पोजीशन पे आएगी तो ये करंट स्पार्क करता है। तो ये जो है प्लग के अंदर स्पार्क आता है, जैसे ही अपनी इसकी टाइमिंग आउट होती है तो स्पार्किंग इसकी चली जाती है। क्योंकि आपने देखा होगा जब तक इसका फायरिंग ऑर्डर सही नहीं होगा तब तक इसका क्रैंक सेंसर और केम सेंसर की टाइमिंग प्रॉपर मैच नहीं करेगी, तब तक कॉइल में हमारे करंट नहीं आएगा। तो ये इसमें मसला है। और ये मसला आने की वजह क्यों है, क्योंकि ये इंजन जो है इसका जापानी है और वो इंजन इसका अमरीकी है, जिसकी वजह से ये हमारा प्रॉब्लम आ रहा है। सो ऑलरेडी अब मुझे इसको खोलना पड़ेगा दोबारा से ना, क्योंकि जिससे हमने ये इंजन लिया वो कहता है कि हमारे इंजन में प्रॉब्लम नहीं है, आपकी इलेक्ट्रिकल में प्रॉब्लम है। तो हमने इसकी इलेक्ट्रिकल वायर भी, हमने इसकी वायरिंग भी सारी चेक करी है, वायरिंग में हमारे कोई मसला नहीं है। हमने इसके क्रैंक का सेंसर भी दूसरा डाल के देखा है, तो वो भी हमारा बिल्कुल सही है। तो अब थोड़ी सी मेहनत मेरी और लगेगी क्योंकि इस इंजन को मैं खोलूँगा, क्योंकि जिससे हम इंजन लाए उसको भी सेटिस्फाइड करना ज़रूरी है। अब इस इंजन को मैं वापसी इसमें लगाऊंगा और आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाऊंगा कि हमारी गाड़ी जो है हाफ सेल्फ स्टार्ट है, क्योंकि ये गाड़ी बिल्कुल सही थी, आई सिर्फ ओवर हीट थी जिसकी वजह से इंजन चेंज करे थे, क्योंकि वायरिंग में इसके ऑलरेडी कोई प्रॉब्लम नहीं थी। सो अब मैं आपको वीडियो में दिखाऊँगा कि वो जो इंजन है मैं लगाऊँगा, इसको स्टार्ट करके भी आपको दिखाऊँगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और जिस भी भाई मैकेनिक भाई के पास भी ऐसा फॉल्ट आए तो वो लाजिम ये चीज़ ज़रूर चेक करे। तो हो सकता है कि इस वीडियो से आपको फ़ायदा हासिल हो और आपके पास भी ऐसा फॉल्ट आए तो आप उसको बआसानी हल कर सकें। तो आप ये देख सकते हैं इसका ये पुराना वाला इंजन इसका फिट कर दिया, नया वाला ये बाहर निकाल दिया जिसके इंजन में फ़ॉल्ट था। तो ये जस्ट दिखाने के लिए कि हमारे जो इंजन के अंदर फॉल्ट है, ये अमेरिकी इंजन है और वो खलीजी इंजन है। तो ये नहीं, ये जापानी है, सॉरी, ये जापानी इंजन है और ये अमेरिकी इंजन है। तो इनकी टाइमिंग में डिफरेंस है। वो जब लगाया था मैंने तो स्टार्ट करा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी, अब ये लगाया है तो आपको सेल्फ मार के दिखाते हैं। अजीम थोड़ा सेल्फ मारिए, बंद कर सकते हैं। अभी इसमें पानी वानी कुछ भी नहीं डाला क्योंकि ये पुराना इंजन है, जस्ट चेक करने के लिए, क्योंकि जिससे हम ये इंजन परचेज़ करके लाएँ वो ये मान नहीं रहा कि उसके इंजन में फॉल्ट है। तो बस जस्ट इसमें डिफरेंस यही है, इसकी टाइमिंग का डिफरेंस है, क्योंकि ये अमेरिकी है वो जापानी है। तो अब हम देखेंगे या तो दूसरा इंजन हमें वो कोई देगा, नहीं तो हम इसी को दोबारा रिपेयर करेंगे। जो भी इस इंजन के अंदर फॉल्ट है गैसकेट का उसको रिपेयर करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।